तो हम आपके लिए लाए हैं सर्दियों से पहले सर्दियों का तोड़। ये एक ऐसा इलेक्ट्रिक हीटर है जो कि ना सिर्फ कम से कम बिजली लेता है बल्कि इसकी हीट भी ठीक ठाक है। तो मैं बात कर रहा हूँ हाई फ्लेम का इलेक्ट्रिक हीटर जो कि फुल स्पीड पे सिर्फ और सिर्फ 600 वाट लेता है और इसको जब आप हाफ स्पीड पे चलाते हैं तो सिर्फ और सिर्फ 300 वाट लेता है। ये प्योर बॉडी के अंदर बना हुआ है। इसके अंदर आता है कार्बन एलिमेंट जिसकी वजह से इसकी हीट ठीक ठाक दूर तक जाती है। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 030651911606।